गाइस तो देखिए हमारे इस वाली बजी ने एक और अंडा हैच कर दिया है। 2 बेबीज़ हैं हमारे पास, ये देखिए 2 बेबीज़। इस वाले बजी ने पहली बार 2 अंडे हैच किए। अब हमें इनके मटकी की सफाई करनी पड़ेगी क्योंकि इसमें छोटे छोटे एग शेल के टुकड़े हैं जो बजीज़ को लग सकते हैं, तो मैं अभी सफाई करूँगा।